जो नई वीडियो लेकर आए हैं, यह मिनी स्पीकर एम्पलीफायर है। यह ऑटो के लिए होती है। यहाँ पर मिनी यूएसबी एम्पलीफायर होती है। यह 6283 IC पे होती है। तो इसमें जब हम साउंड को लगाते हैं तो इसमें आवाज़ नहीं जा रही है। आपको दिखाते हैं। इसमें हम बैटरी के हम प्लस माइनस तार दोनों लाल काले तार को जोड़ लेंगे। फिर इसमें दिखाएंगे इसमें कौन सी प्रॉब्लम है। यहाँ पर हमने बैटरी के दोनों तार जोड़ दिया है। अब यहाँ पे हम गांठ को लगा देंगे, क्योंकि यहाँ पर आपस में जुड़े न तार, नहीं तो बैटरी की लाइन जल सकती है, ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पर अब हम साउंड के स्पीकर, जो हमारा साउंड स्पीकर है, उसके 2 तार हम स्पीकर में लगा देंगे। फिर इसमें देखते हैं जो समस्या है वो आपको दिखाएंगे। इसमें कौन सी प्रॉब्लम है जो आवाज़ जा नहीं रही है IC के लिए। यहाँ पर हम मशीन को ऑन करेंगे। ये मशीन ऑन हो गई है। यहाँ पर ब्लूटूथ, अगर IC या कार्ड सही होता तो इसमें साउंड ज़रूर बोलता। ब्लूटूथ कनेक्ट तो यहाँ पर नहीं कनेक्ट किया है। तो यहाँ पर हम फ़ोन से हमने पहले ब्लूटूथ को कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर हमने गाने प्ले कर दिया है, लेकिन साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है। यहाँ पे हमने वॉल्यूम तो इसमें नहीं लगा होता है, लेकिन ये कार्ड से धीमा तेज़ आवाज़ हो जाती है। तो इसको हम बंद कर लेंगे। फिर इसको हम ओपन करेंगे। यहाँ पे पेज 3 लगे हुए हैं। इन तीनों पेजों को हम ओपन करके फिर इसमें दिखाएंगे कि इस मशीन में कौन सी प्रॉब्लम है। ये मशीन को हम तीनों पेज ओपन कर लिया है। अब इसके हम ढक्कन खोल के आपको दिखाएंगे। ये ढक्कन हमारा निकल आया है। इसमें जो IC लगी है उसको हम चेक करेंगे। यहाँ पे IC तो ख़राब दिख नहीं रही है। तो इसमें प्रॉब्लम कौन सी है, यहाँ पे हम चेक करेंगे। ये तो आवाज़ ससराहट की दे रही है, यानी कि IC हमारी कंप्लीट है। तो यहाँ पे जो कार्ड से आवाज़ इन होती है IC के लिए, उसकी प्रॉब्लम है। यहाँ पे हम कोई गाना प्ले करेंगे। यहाँ पे हमने गाने को प्ले कर दिया है। अब इसमें हम चिमटी लगा के चेक करेंगे। ये आवाज़ यहाँ पे चालू हो गई है। यहाँ पर ऑडियो हम चिमटी को टच करते हैं तो चालू है। तो ये फिर जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है ये शॉर्ट है, टूटा हुआ या ख़राब है। तो इस रेजिस्टेंस को हम इस PCB को निकाल करके इसमें रेजिस्टेंस को हम दूसरा चेंज करेंगे। यहाँ पे जैसे हमने चिमटी को टच किया फिर आवाज़ चालू हो गई है। तो इसमें जो सप्लाई हमारी इन होती है IC के लिए, उसकी आवाज़ की वही उसी रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम है। यहाँ पे हमने चेंज किया तो यहाँ पर आवाज़ चालू हो गई। यहाँ पे हम चिमटी को टच किया, साउंड हमारा ओके है। तब इस IC को हम निकाल लेंगे। यहाँ पर हम पावर बंद कर देंगे। अब इस IC को हम ओपन कर लेंगे। यहाँ पे IC हमारी जो लगी है, बोर्ड हमारा निकल चुका है। यहाँ पर एक 4440 IC लगी है। 4440 IC में ये हमने बोर्ड को निकाला है। तो यहाँ पर कैपेसिटर जो रेजिस्टेंस लगा होता है, ये हमारा R2, ये हमारा ऑडियो का होता है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस वीक है, तो इसको हम आयरन की मदद से निकाल लेंगे। ये जो रेजिस्टेंस लगा है ये ऑडियो की सप्लाई को चालू करता है। तो यहाँ पर हमारे पास एक दूसरी मशीन रखी हुई है। तो यहाँ पर हम इस रेजिस्टेंस को निकाल लेंगे, क्योंकि यहाँ जो फर्स्ट नंबर होता है ये ऑडियो के लिए होता है। ये हमने रेजिस्टेंस को निकाल लिया है। अब इसको हम मशीन में लगा देंगे। जो हमारी ऑडियो की सप्लाई नहीं दे रही थी, यहाँ पे हम रेजिस्टेंस को लगा देंगे। ये तो ऊपर ही की साइड में हम यहाँ पे लगा देंगे, लेकिन यहाँ पर अच्छा नहीं लगता है।
तो इसको हम यहाँ पे साफ कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम रेजिस्टेंस को लगा देंगे। अब इसमें हम थोड़ा रंगा लगा करके इसको हम यहाँ पे शॉर्ट कर देंगे। ये सप्लाई जो रेजिस्टेंस लगा होता है ये ऑडियो की सप्लाई के लिए होता है। अब यहाँ पर ये कार्ड से ऑडियो निकलता है, तो इस सप्लाई को हम यहाँ पे जोड़ देंगे। क्योंकि सप्लाई यहाँ से आ रही थी, कार्ड से डाटा आवाज़ वॉइस निकल रही थी, लेकिन जो सप्लाई हमारी आईसी है वहाँ तक सप्लाई नहीं जा रही थी, इसीलिए इसमें साउंड हमारा नहीं वर्क कर रहा था। अब इसको हम चेक करेंगे। यहाँ पे हम ऑन करेंगे। ऑडियो हमारी चालू हो गई है। अब इसमें हम कोई भी हर साल की तरह कैमरा इधर करना, आजकल साउंड हमारा चालू हो गया है। यार करना रिस्पेक्ट तक नहीं करते। ज़्यादा देर हम नहीं साउंड को बजा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट का ऑप्शन लग जाता है। तो यहाँ पे हमने थोड़ा चेक कर दिया है। अब कोई भी म्यूजिक हम प्ले कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने सप्लाई चालू किया है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको हम बांध देंगे। इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, एक रेजिस्टेंस की वजह से इसमें साउंड नहीं वर्क कर रहा था। यहाँ पे हमने लगा दिए हैं, हमारी मशीन चालू हो गई है। पहले हम इसको पैक कर देंगे, क्योंकि मशीन हमारी चालू हो चुकी है। रेजिस्टेंस की वजह से इसमें मशीन साउंड ऑडियो इन नहीं हो रही थी, इसीलिए साउंड की आवाज़ बाहर नहीं जा रही थी। यह मशीन कंप्लीट हो चुकी है। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट भी बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यह 6283 एम्पलीफायर USB एम्पलीफायर है। यह ऑटो के लिए होती है, क्योंकि वहाँ पर छोटे स्पीकर लगे होते हैं।